बच्चे रात को दांत क्यों किटकिटाते हैं। मैं डॉक्टर जुल्फ़कार सिबाग चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ फतेहपुर डिस्ट्रिक्ट लिया में। मैं आपको बताता हूँ कि बच्चे नींद में दांत पीसते हैं, टीथ ग्राइंड करते हैं, उसको मेडिकली ब्रुक्सिज्म कहते हैं। ये बच्चे क्यों करते हैं? देखें, बच्चा सारा दिन जो काम करता है, जो चीज़ें देखता है, यूजुअली ख्वाब में भी वही चीज़ें उसको नज़र आती हैं, वही काम वो ख्वाब में भी करता है। दिन में बच्चे की आदत बन जाती है कि अपने जो जाँ हैं इसको क्लेंच करना, ऐसे दबा के रखना, ऊपर वाले दांत नीचे वाले दांतों को ज़ोर से बंद रखना, ऐसे करना। हर वक्त वो ऐसे करता रहता है, उसकी एक हैबिट सी बन जाती है। इसको टीथ क्लेंचिंग कहते हैं। जब वो रात को सोता है तो वो यही वाली आदत रात को भी करता है। रात को जब वो करता है वो ज़ोर से करता है, ज़्यादा फोर्स से करता है। जब ज़्यादा फोर्स से करता है तो टीथ एक दूसरे के ऊपर ग्राइंड करते हैं, जिसकी वजह से आवाज़ पैदा होती है। साथ वाले की नींद डिस्टर्ब होती है। फिर माँ बाप परेशान होकर आते हैं कि इसकी ये जो हैबिट है ये शायद कीड़ों की वजह से है या खून की कमी की वजह से है, इसको कैसे ख़त्म करें। तो ये क्यों होती है? ये यूजुअली हैबिट है, एक्टिविटी है दिन वाली जो रात को बच्चा करता है। दूसरा, बच्चे स्ट्रेस की वजह से भी करते हैं, जैसे किसी को पढ़ाई का, स्कूल का, कारी का, टीचर का, या घर में कोई माँ बाप के क्लैश का स्ट्रेस है, कोई परेशानी है, एंजाइटी है, उसकी वजह से भी बच्चे करते हैं। वो वाले बच्चे जो चाय ज़्यादा पीते हैं, काफ़ी ज़्यादा पीते हैं, वो भी ये करते हैं, उसमें भी ज़्यादा होता है। कुछ बच्चे जिनको दिमागी दवाइयाँ दी जाती हैं उनमें भी ये हैबिट डेवलप हो जाती है। तो जब बच्चे ये रात को करते हैं, दांत के ऊपर दांत ग्राइंड करते हैं, तो क्या होता है, दांत ऊपर से डैमेज हो जाते हैं। फिर दांत जब ऊपर से डैमेज हो जाते हैं, सेंसिटिविटी हो जाती है, हिसासियत हो जाती है, ठंडा गर्म लगना शुरू हो जाता है। सारा दिन वो क्लेंच करते हैं। क्लेंच करने से ये वाला जो जॉइंट है इस पर स्ट्रेस पड़ता है, दिन को भी रात को भी। जब सुबह उठता है बच्चा तो इस जगह बहुत ज़्यादा दर्द होता है, जाह में दर्द होता है, इन बच्चों को सर में भी दर्द होता है, ये फ्रेश नहीं उठते। हमारे यहाँ कंसेप्ट है कि ये कीड़ों की वजह से होता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। मे भी खून कीड़ों की वजह से, खून की कमी हो, खून की कमी की वजह से मे भी हो सकता है, लेकिन कोई डॉक्यूमेंटेड प्रूफ नहीं है। तो जब बच्चा ऐसा करे तो क्या करना चाहिए? एक तो उसको दिन में एजुकेट करें, उसको समझाएं, उसके लिए कुछ रिवार्ड दें, एवार्ड दें कि बेटा आपने ऐसे नहीं करना, मैं आपको फ़लाँ चीज़ लेके दूंगा। उसके साथ अपना टाइम गुजारें, उसके पास बैठे। उसको जब आप टाइम देंगे, उसके साथ बातें करेंगे, उसकी टेंशन डाइवर्ट करके रखेंगे, ये जो क्लेंचिंग है वो नहीं करेगा। जब वो क्लेंच कर रहा हो तो उसको रोके, बेटा फिर आप कर रहे हो, आपने फ़लाँ चीज़ अगर लेनी है तो ये ना करें, फ़लाँ चीज़ आपको लेके दूंगा आप ये ना करें, फ़लाँ बुक लेके दूंगा, फ़लाँ खिलौना लेके दूंगा। तो जब आप उसको ये इंसेंटिव देंगे, आप उसके पास बैठेंगे, उसके साथ टाइम गुजारेंगे, जब भी वो ऐसे करेगा उसको रोकेंगे, तो ये हैबिट है दिन में आप ख़त्म करवा लेंगे। अगर ये हैबिट आप दिन में ख़त्म करवाने में कामयाब हो जाते हैं तो रात वाला सिलसिला ईज़िली ख़त्म हो जाएगा। रात को बच्चे किटकिटाते हैं, जो आवाज़ें आती हैं ग्राइंडिंग की वो भी ख़त्म हो जाएंगी। अगर बच्चा फिर भी नहीं हटता, फिर हम क्या करते हैं, एक नाइट गार्ड होता है जो दांतों के ऊपर चढ़ा दिया जाता है, डेंचर टाइप होता है, वो फिर चढ़ा दिया जाता है, जिससे वो एक्टिविटी तो करते हैं लेकिन आवाज़ें नहीं आती हैं। जब आवाज़ें नहीं आती हैं तो वो भी सुकून से सोता है, घर वाले भी सुकून से सोते हैं। आपने बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना, अपने बच्चे को टाइम देना है, उसको इंडल्ज करना है फिज़िकल एक्टिविटी में, उसको रिवार्डिंग होना है। तो हर वक्त हर बच्चे को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। परेशान कब होना है? जब आप देखें कि आपके बच्चे के दांत टूट रहे हैं, उसको हिसासियत हो रही है, वो हर वक्त कहता है कि मेरे जाह में दर्द है, हर वक्त कहता है कि मेरे सर में दर्द है, तो आप फ़ौरन अपने डेंटल सर्जन को दिखाएं ताकि वो आपके बच्चे की जाह की अलाइनमेंट देख ले, कहीं उसकी अलाइनमेंट डिस्टर्ब तो नहीं है, या अलाइनमेंट डिस्टर्ब हो तो नहीं रही, या टीथ का डैमेज तो नहीं हो रहा। जब आप डेंटल सर्जन को दिखाएंगे तो आपका टीथ का जो बच्चे का प्रॉब्लम है वो मसला हल हो जाएगा। बाकी ये जो हैबिट है इसको आप खुद ख़त्म करवा सकते हैं। जो बच्चे रात को ज़्यादा करते हैं उनमें काफ़ी चाय का इस्तेमाल मिनिमम होना चाहिए। वैसे तो बच्चों को रिकमेंडेड ही नहीं है कि आप चाय पिलाएं, काफ़ी बंद कर दें, चाय उनकी बंद कर दें। अगर कोई इस तरह की मेडिकेशन खा रहा है, बच्चा मेडिसन ले रहा है, तो अपने डॉक्टर से पूछें कि इस मेडिसन का साइड इफ़ेक्ट ऐसा है तो उसका अल्टरनेट दे दिया जाए। कोशिश करें अपने बच्चों को स्ट्रेस में ना रखें, एंजाइटी में ना रखें, डिप्रेशन में ना रखें, उनके साथ फ्रेंडली बिहेव करें ताकि वो आपको दोस्त समझें, आपको अपना पेरेंट्स समझें। लेकिन ये ना हो कि आपसे हर वक्त डरे हुए हों, हर वक्त खौफजदा हूँ। घर में अगर आपका कोई इशू है तो वो उनको नहीं पता चलना चाहिए। आप घर में लाउडली ना बोलें, एक दूसरे पे शाउट ना करें, लड़ाई ना करें, तो बच्चे स्ट्रेस में नहीं जाएंगे, एंजाइटी नहीं होगी, परेशानी नहीं होगी। जब परेशानी नहीं होगी तो ये चीज़ें खुद ब खुद ठीक हो जाएंगी।
اگر آپ کا بچہ چیوگم زیادہ کھاتا ہے تو کم از کم اس کا وہ بھی ہیبٹ ختم کر دیں، کیونکہ سارا دن وہ چلاتا رہتا ہے، رات کو بھی وہی کرتا ہے، تو اس کو چیوگم والی عادت بالکل ختم کر دینی چاہیے۔ باقی یہ سمجھا جاتا ہے کہ کیڑوں کی وجہ سے ہے، تو آپ اپنے بچے کو اگر 6 مہینے کے بعد کیڑوں کی دوائی پلا دیں گے تو اس میں پلانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ WHO کی طرف سے ریکمینڈڈ ہے کہ ہر 6 ماہ کے بعد، کیونکہ بچے مٹی میں کھیلتے ہیں، ننگے پاؤں چلتے ہیں، مٹی میں ہاتھ مارتے ہیں، مٹی کھاتے بھی ہیں، تو ان کو اگر 6 ماہ کے بعد کیڑوں والی دوائی پلا دیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اپنے بچوں کی صحت کے حوالے سے اپڈیٹ رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔